हेलो गाइस, देख सकते हैं आज हमारे यहाँ इतना ज़्यादा तूफान आंधी। आज का मौसम बहुत ज़्यादा ख़राब है। आप लोग हमारे वीडियो में बने रहिएगा, हम आप लोगों को पूरा आपको वीडियो दिखाएंगे। और इतना ज़्यादा आज हमारे यहाँ धूप है, क्या बोलते हैं, तूफान है। तो देख सकते हैं अभी अभी बारिश शुरू हुई है, लेकिन तूफान ना तो रुकने के नाम ही ले रही है। पहले तो और ज़्यादा था तूफान। मेरी तबीयत नहीं ठीक थी, इसलिए मैंने बनाई नहीं। बाद में उठ के देखी तो क्या देखूँ, यहाँ बाहर से ऐसा लग रहा था पेड़ उगल के हमारे घर पे ही गिर जाएगा। क्या बताऊँ, उधर देखो कुछ कह नहीं सकते। साइकिलिया खड़ी कैला घर में।